क्या शान है कुरान पाक की। नंबर 1, सूरह फातिहा 100 मर्तबा पढ़कर जो दुआ मांगी जाए वो कबूल होती है। नंबर 2, सूरह बकरह की तिलावत करने से शैतान घर से भाग जाता है। नंबर 3, आयतुल कुर्सी पढ़ने से मोहताजी दूर होती है। नंबर 4, सूरह रहमान 11 बार पढ़ने से तमाम मकसद पूरे होते हैं। नंबर 5, सूरह यासीन फज्र की नमाज के बाद रोजाना पढ़ने से हर ख्वाहिश पूरी होती है। नंबर 6, सूरह कहफ को हमेशा पढ़ने वाला दज्जाल के फितनों से महफूज रहेगा। नंबर 7, सूरह वाकिया मगरिब की नमाज के बाद रोजाना पढ़ने से कभी फाका नहीं होगा। नंबर 8, सूरह मुल्क को हर रात पढ़ने वाला शख्स कब्र के अजाब से महफूज रहेगा। सुबह